मिलिए भगवान गणेश से, हिंदू पौराणिक कथाओं के प्रिय हाथीमुखी देवता। विघ्नहर्ता और नई शुरुआत के देवता के रूप में जाने जाने वाले गणेश की पूजा किसी भी नए कार्य के आरंभ में की जाती है। उनके अनोखे हाथीमुख को पहचानना आसान है, जो बुद्धि, समझ और विवेकपूर्ण बुद्धि का प्रतीक है। उनका वाहन, एक विनम्र चूहा, दर्शाता है कि गणेश सबसे दुर्गम स्थानों तक पहुंच सकते हैं। और मोदक, उनकी पसंदीदा मिठाई, एक समझदार जीवन के इनाम का प्रतिनिधित्व करता है। गणेश चतुर्थी, उनका वार्षिक उत्सव, बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, उनकी जन्मदिन की प्रार्थनाओं, संगीत और नृत्य के साथ। भगवान गणेश की भावना को अपनाएं और उन्हें अपनी सफलता और खुशियों की ओर मार्गदर्शन करने दें।